नमस्कार दोस्तों, मैं संजय राज शर्मा एक बार फिर से स्वागत करता हूं आप सबका इस YouTube चैनल में। दोस्तों, आज की जो हमारी ट्रेन जानकारी है वो है जयपुर से अजमेर के रास्ते से होती हुई हैदराबाद तक चलने वाली सुपरफास्ट एक्सप्रेस की। लेकिन दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले आप सबसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज इसे सब्सक्राइब कर लें और साथ में दबा दें इस बेल बटन को, ताकि आप तक हमारे हर नए वीडियोस की नोटिफिकेशन पहुंचती रहे। दोस्तों, जयपुर से अजमेर के रास्ते से होती हुई हैदराबाद तक चलने वाली सुपरफास्ट एक्सप्रेस, जिसका ट्रेन नंबर है 12719। दोस्तों, अगर इस ट्रेन के हम ट्रेवल टाइम की बात करें तो यह ट्रेन जयपुर से हैदराबाद की डिस्टेंस 1840 किलोमीटर की जर्नी को कवर करती है 33 घंटे और 40 मिनट में। इस ट्रेन की परमिशेबल स्पीड रहती है 110 किलोमीटर प्रति घंटे की और इसकी एवरेज स्पीड रहती है 56 किलोमीटर प्रति घंटे के आसपास की। इस ट्रेन का संचालन करती है साउथ सेंट्रल रेलवे। और दोस्तों, यह ट्रेन हफ्ते में 2 दिन चलने वाली एक बाई वीकली ट्रेन है। यह ट्रेन हर बुधवार और शुक्रवार को जयपुर रेलवे स्टेशन से रवाना होती है और अजमेर, रतलाम, भोपाल, सिकंदराबाद जैसे स्टेशनों पर ठहरती हुई हर रविवार और शुक्रवार को यह हैदराबाद स्टेशन में अपनी यात्रा को पूरा करती है। इस ट्रेन के करीबन 31 स्टेशनों पर ठहराव रहता है और यह एक सुपरफास्ट कैटेगरी की ट्रेन है। अगर दोस्तों इस ट्रेन के हम कोचेस की बात करें तो इस ट्रेन में नए LHB श्रेणी के AC 2 टायर, AC 3 टायर, स्लीपर क्लास और सामान्य क्लास के कोच लगते हैं। और अगर बात करें इन सभी क्लास के कोचेस की किराए की तो दोस्तों इस ट्रेन के AC 2 टायर का जयपुर से हैदराबाद तक का किराया रहता है 2725 रुपए। AC 3 टायर का किराया रहता है 1870 रुपए। इस किराए में दोस्तों GST, रिजर्वेशन, सुपरफास्ट और बेस फेयर चार्ज शामिल रहता है। स्लीपर क्लास के कोच का किराया रहता है 710 रुपए। इस किराए में दोस्तों GST को छोड़कर बाकी सभी चार्जेस शामिल रहते हैं। इनके अलावा इस ट्रेन में सामान्य क्लास के भी कोच लगते हैं जिसका किराया रहता है 399 रुपए। यह किराया दोस्तों जयपुर से हैदराबाद तक का बताया गया है, परंतु समय के साथ इस किराए में बदलाव भी हो सकता है। इसलिए इसे एक बार आप रेलवे की ऑफिशियल वेबसाइट या फिर रेलवे के टिकट काउंटर से चेक अवश्य कर ले। इस ट्रेन में आपको तत्काल और प्रीमियम तत्काल दोनों तरह की सुविधाएं मिल जाएगी। इस ट्रेन में दोस्तों आपको ऑन बोर्ड कैटरिंग और ई कैटरिंग की सुविधा मिल जाएगी। इस ट्रेन को जयपुर से हैदराबाद तक काजीपेट लोको शेड के WDM3 A ट्विन या गुंतकल लोको शेड के WDM3 A ट्विन, इनमें से कोई 2 लोकोमोटिव लेकर जाते हैं। तो आइए अब दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ते हैं और इस ट्रेन के हम सभी स्टेशनों को देख लेते हैं। यह ट्रेन दोस्तों हर बुधवार और शुक्रवार को दोपहर के 3:20 पर जयपुर रेलवे स्टेशन के प्लेटफॉर्म नंबर 4 या 5 से रवाना होती है। और दोस्तों, जयपुर रेलवे स्टेशन से रवाना होने के बाद में इस ट्रेन का जो पहला स्टॉपेज है वो है फुलेरा जंक्शन। शाम के 4 बजे यह ट्रेन यहाँ पहुँचती है और करीबन 2 मिनट रुकने के बाद शाम के 4:02 पर यह ट्रेन यहाँ से रवाना हो जाती है। इसके बाद यह ट्रेन पहुँचती है अजमेर जंक्शन शाम के 5:30 पर और करीबन 10 मिनट रुकने के बाद शाम के 5:40 पर यह ट्रेन यहाँ से रवाना हो जाती है। फिर यह ट्रेन पहुँचती है भीलवाड़ा शाम के 7:25 पर और 7:30 पर यह ट्रेन यहाँ से रवाना हो जाती है। यहाँ पर इसका 5 मिनट का स्टॉपेज है। फिर दोस्तों यह ट्रेन पहुँचती है चित्तौड़गढ़ जंक्शन रात के 8:55 पर और रात के 9:05 पर यह ट्रेन यहाँ से रवाना हो जाती है। यहाँ पर इसका 10 मिनट का स्टॉपेज है। फिर दोस्तों यह ट्रेन पहुँचती है मध्य प्रदेश के नीमच में रात के 9:51 पर और 9:53 पर यह ट्रेन यहाँ से रवाना हो जाती है। यहाँ पर इसका 2 मिनट का स्टॉपेज है। फिर यह ट्रेन पहुँचती है मंदसौर रात के 10:41 पर और 10:43 पर यह ट्रेन यहाँ से रवाना हो जाती है। यहाँ पर इसका 2 मिनट का स्टॉपेज है। फिर दोस्तों इस ट्रेन का जो अगला स्टॉपेज है वो है रतलाम जंक्शन। रात के 12:20 पर यह ट्रेन यहाँ पहुँचती है और करीबन 25 मिनट रुकने के बाद रात के 12:45 पर यह ट्रेन यहाँ से रवाना हो जाती है। रतलाम जंक्शन तक दोस्तों यह ट्रेन अपनी 510 किलोमीटर की यात्रा को पूरा कर लेती है और यहाँ पर दोस्तों इस ट्रेन के लोको व रेक रिवर्सल डायरेक्शन में लगते हैं। फिर दोस्तों यह ट्रेन पहुँचती है उज्जैन जंक्शन रात के 2:35 पर और 2:40 पर यह ट्रेन यहाँ से रवाना हो जाती है। यहाँ पर इसका 5 मिनट का स्टॉपेज है। इसके बाद यह ट्रेन पहुँचती है भोपाल जंक्शन दूसरी सुबह 6:10 पर
और 6:20 पर यह ट्रेन यहाँ से भी रवाना हो जाती है। यहाँ पर इसका 10 मिनट का स्टॉपेज है। इसके बाद दोस्तों यह ट्रेन पहुंचती है इटारसी जंक्शन सुबह के 8:05 पर और 8:15 पर यह ट्रेन यहाँ से भी रवाना हो जाती है। यहाँ पर इसका 10 मिनट का स्टॉपेज है। फिर यह ट्रेन पहुंचती है खंडवा जंक्शन सुबह के 11:20 पर और 11:23 पर यह ट्रेन खंडवा जंक्शन से भी रवाना हो जाती है। यहाँ पर इसका 3 मिनट का स्टॉपेज है। फिर यह ट्रेन पहुंचती है महाराष्ट्र के मलकापुर में दोपहर के 1:44 पर और 1:45 पर यह ट्रेन यहाँ से रवाना हो जाती है। यहाँ पर इसका 1 मिनट का स्टॉपेज है। इसके बाद यह ट्रेन पहुंचती है अकोला जंक्शन दोपहर के 3:10 पर और 3:15 पर यह ट्रेन यहाँ से रवाना हो जाती है। यहाँ पर इसका 5 मिनट का स्टॉपेज है। फिर यह ट्रेन पहुंचती है वाशिम शाम के 4:34 पर और 4:35 पर यह ट्रेन यहाँ से भी रवाना हो जाती है। यहाँ पर इसका 1 मिनट का स्टॉपेज है। इसके बाद यह ट्रेन पहुंचती है हिंगोली डेक्कन शाम के 5:14 पर और 5:15 पर यह ट्रेन यहाँ से रवाना हो जाती है। यहाँ पर इसका 1 मिनट का स्टॉपेज है। फिर दोस्तों यह ट्रेन पहुंचती है बसमत शाम के 5:59 पर और शाम के 6 बजे यह ट्रेन यहाँ से रवाना हो जाती है। यहाँ पर भी दोस्तों इसका 1 मिनट का स्टॉपेज है। इसके बाद यह ट्रेन पहुंचती है पूर्णा जंक्शन शाम के 6:30 पर और करीबन 20 मिनट रुकने के बाद शाम के 6:50 पर यह ट्रेन पूर्णा जंक्शन से भी रवाना हो जाती है। पूर्णा जंक्शन तक दोस्तों यह ट्रेन अपनी 1530 किलोमीटर की यात्रा को पूरा कर लेती है और यहाँ पर भी दोस्तों इस ट्रेन के लोको व रेक रिवर्सल डायरेक्शन में लगते हैं। फिर यह ट्रेन पहुंचती है हजूर साहिब नांदेड़ शाम के 7:28 पर और 7:30 पर यह ट्रेन यहाँ से रवाना हो जाती है। यहाँ पर इसका 2 मिनट का स्टॉपेज है। फिर यह ट्रेन पहुंचती है मुदखेड़ जंक्शन रात के 8:03 पर और 8:05 पर यह ट्रेन यहाँ से रवाना हो जाती है। यहाँ पर इसका 2 मिनट का स्टॉपेज है। इसके बाद यह ट्रेन पहुंचती है तेलंगाना के निजामाबाद जंक्शन में रात के 9:38 पर और 9:40 पर यह ट्रेन यहाँ से रवाना हो जाती है। यहाँ पर इसका 2 मिनट का स्टॉपेज है। फिर दोस्तों यह ट्रेन पहुंचती है कामारेड्डी रात के 10:27 पर और 10:28 पर यह ट्रेन यहाँ से रवाना हो जाती है। यहाँ पर इसका 1 मिनट का स्टॉपेज है। इसके बाद यह ट्रेन पहुंचती है सिकंदराबाद जंक्शन रात के 12:09 पर और रात के 12:10 पर यह ट्रेन यहाँ से रवाना हो जाती है। यहाँ पर भी दोस्तों इसका 1 मिनट का स्टॉपेज है। फिर दोस्तों इस ट्रेन का जो लास्ट स्टॉप है वो है तेलंगाना का हैदराबाद डेक्कन नामपल्ली रात के 12:59 पर यह ट्रेन यहाँ पहुंचती है और यहाँ तक दोस्तों यह ट्रेन अपनी 1840 किलोमीटर की यात्रा को पूरा कर लेती है। और दोस्तों यह ट्रेन 02731/2 जयपुर से हैदराबाद तक चलने वाली स्पेशल फेयर ट्रेन के साथ अपने रेक भी शेयरिंग करती है। तो दोस्तों ये थी जयपुर से हैदराबाद तक चलने वाली सुपरफास्ट ट्रेन की जानकारी। दोस्तों अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक व शेयर करना न भूलें। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद।